ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਟਾ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੜਾਂਗੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਅਗਲਾ ਟੌਪਿਕ ਪੜਾਂਗੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਇਨ ਡੈਨਸਟੀ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਦੋ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲਸ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਨੈਕਸਟ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਬੇਟਾ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਸ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਇਨ ਡੈਨਸਟੀ, ਐਂਡ ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਲਾਈਨਸ ਐਂਡ ਦੇਅਰ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼, electric field lines and their properties. Theek hai beta, so first of all our topic is electric field. Dekho beta electric field ki hunda hai, apne kol source charge hai, idhar dekho aa apne kol ek source charge hai, this is a source charge, mainu naam deta beta ore बी ए मेरे को एक सोर्स चार्ज है, दैट इज ए सोर्स चार्ज। आ मेरा सोर्स चार्ज है बेटा, सो इस सोर्स चार्ज ने अपना जो इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है बेटा ऑल डायरेक्शन दे विच स्प्रेड करने लाइक दैट and like that, like that, and like that. So ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸੋਰਸ ਚਾਰਜ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਿਆ, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੋਰਸ ਚਾਰਜ, ਆਈ ਐਮ ਟੇਕਿੰਗ ਏ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ source charge, ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਇਸ ਦੇ ਅਰਾਊਂਡ ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਰੱਖਿਆ, ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ, ਤੇ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਜਿਸ ਦਾ ਸਿੰਬਲ ਕਿਊ ਨੋਟ ਹੁੰਦਾ ਬੇਟਾ, and it is a always universal tested positive charge. ਤਾਂ ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਮੈਨੇ ਉਰੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਮੈਨੇ ਉਰੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ, ਚੱਲ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਬੇਟਾ ਮੈਨੇ ਉਰੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਮੈਨੇ ਉਰੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਮੈਨੇ ਉਰੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇਖਿਆ। ਤਾਂ ਇਸ ਸੋਰਸ ਚਾਰਜ ਦੇ ਅਰਾਊਂਡ, ਇਸ ਸੋਰਸ ਚਾਰਜ ਦੇ ਅਰਾਊਂਡ ਆਪਾਂ ਨੇ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਤਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਦੀ ਜੋ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਬਾਹਰ ਵੱਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਇਨ ਆਊਟਵਰਡ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ। ਉਹ ਆਊਟਵਰਡ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਰੀਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੋਰ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਉਰੇ, ਇੱਥੇ ਜੇ ਮੈਂ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਨੈਗੇਟਿਵ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਬੇਟਾ, ਇਫ ਆਈ ਐਮ ਟੇਕਿੰਗ ਏ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹੇਅਰ, ਆ ਨੈਗੇਟਿਵ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਰੇ ਕੀ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਬੇਟਾ, ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ, ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਮੈਂ ਉਰੇ ਰੱਖਦਾ, ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਮੈਂ ਇੱਧਰ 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 ਰੱਖਦਾ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖਣਾ ਸੀ ਵੀ ਇਸ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੋਰਸ ਚਾਰਜ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਹ ਵਾਲਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੋਰਸ ਚਾਰਜ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀਗਾ ਬੇਟਾ, ਇਸ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਕੀ ਕਰ ਲੈਣਾ ਬੇਟਾ, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਟੈਸਟ ਚਾਰਜ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਆਪਦੇ ਵੱਲ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰ ਲੈਣਾ ਬੇਟਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਆ ਜੂਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਡਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਆ ਜਾਏਗੀ ਬੇਟਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਵਾਲਾ ਸੋਰਸ ਚਾਰਜ ਸੀ ਦਿਸ ਵਨ, ਇਹਨੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਵੱਲ ਕੀ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਅਟਰੈਕਟ ਕਰ ਲੈਣਾ ਦਿਸ।
सो इलेक्ट्रिक फील्ड की डेफिनेशन बड़े सिंपल तरीके दे नाल उरों बेटा क्लीयर हो रही है। जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डेफिनेशन है वह बड़े ही सिंपल तरीके दे नाल उरों क्लीयर हो रही है भी इस सोर्स चार्ज के अराउंड, इस सोर्स चार्ज के अराउंड किन्ने एरिए दे विच इसका इफेक्ट फैलिया होया बेटा। सो डेफिनेशन बड़ी सिंपल क्लीयर हो रही है। द स्पेस, द स्पेस अराउंड ए सोर्स चार्ज, द स्पेस अराउंड ए सोर्स चार्ज वेयर इट्स इन्फ्लुएंस, where its influence can be experienced, can be experienced by any another small charge। एनीबडी टेल मी केड़ा वो स्मॉल चार्ज, उसका नाम की है जेड़ा इस सोर्स चार्ज दे इफेक्ट में। वेरी गुड बेटा, अनदर स्मॉल चार्ज इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फील्ड। जसमीत कौर टेल मी केड़ा वो स्मॉल चार्ज है जो सोर्स चार्ज दे इफेक्ट नु एक्सपीरियंस कर रहे है बेटा। यस चार्ज। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। So that is known as electric field. I hope everyone clear the definition of electric field, students. Yes, sir. बेटा जे किसे नू doubt होगा तुसी मैंनू जदों मर्जी means clear कर सकते हो क्योंकि मैंने option दित्ती हुई है तुहानू बोलन दी, ठीक है। So हुण तां तुसी अपने घरे बैठे हो मैंनू जदों मर्जी means clear कर सकते हो। मैं तुहानू देख सकदा, तुसी मैंनू देख सकते हो। मैं ब्लैकबोर्ड की तरह ही तुम्हें तो पढ़ा रहा बेटा, एज इट ही पढ़ाऊंगा जिम्मे मैं तुम्हें तो घरे पढ़ा रहा है अपने। सो आप इस औखे टाइम क्लीयर करना बेटा। सो कम टू द नैक्सट पॉइंट, हूँ मेरा टॉपिक है बेटा सोर्स चार्ज की होंगे। टॉपिक इज सोर्स चार्ज। सोर्स चार्ज देखो बेटा, आप सोर्स चार्ज लेके चल रहे हैं। सो पॉजिटिव क्यू, हुण सोर्स चार्ज की डेफिनेशन दिया तुसी दसोंगे सोर्स चार्ज की हुंदा दिया। दिया सर सोर्स चार्ज जरा इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। वेरी गुड बेटा, द चार्ज, द चार्ज डेफिनेशन लिखो बेटा, द चार्ज प्रोड्यूसिंग द इलेक्ट्रिक फील्ड, द चार्ज प्रोड्यूसिंग इलेक्ट्रिक फील्ड is called a source charge। जो चार्ज बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करूगा मीन्स अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करूगा बेटा उन्हें आप सोर्स चार्ज बोल। नाउ कम टू द टेस्ट चार्ज। दीपांशु टेल मी बेटा व्हाट इज टेस्ट चार्ज। दीपांशु, दीपांशु, दीपांशु टेल मी बेटा टेस्ट चार्ज। अनन्या, अनन्या टेस्ट बेटा टेस्ट चार्ज की है। द चार्ज विच एक्सपीरियंसेस द फोर्स ऑफ सोर्स चार्ज। वेरी गुड। कुदरत तुसी दसो बेटा, कुदरत सर सोर्स सर टेस्ट चार्ज ओ स्मॉल चार्ज है जेड़ा की
source charge the region which the electrostatic force no experience karde. Very good beta, very good. देखो मैं तुम्हें एग्जांपल देके समझा रहा हूं. आ सोर्स चार्ज है, दिस इज ए सोर्स चार्ज. आ टेस्ट चार्ज है, देखो आप टेस्ट चार्ज ड्रॉ करते हैं. आ तोड़ा टेस्ट चार्ज, सो दिस इज ए सोर्स चार्ज एंड दिस इज ए टेस्ट चार्ज. सो इस सोर्स चार्ज का जो इफेक्ट है वो काफ़ी रेंज के अंदर है बेटा. मान लो इधर नू भी इफेक्ट है, ठीक है, इसका इफेक्ट इधर भी है. सो सोर्स चार्ज का ऑल डायरेक्शन दे विच इफेक्ट है. सो दैट इज ए सोर्स चार्ज एंड दैट इज ए टेस्ट चार्ज. So, what do you mean by test charge? So, diagram to clear ho rahe hai. O small charge ya O point charge which experience the electrostatic force. I repeat, test charge ko charge hai ya point charge ko charge hai which experience the electrostatic force in the electric field of a source charge. जेड़ा स्मॉल चार्ज सोर्स चार्ज दी इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड दी फोर्स नू की कर रहे है, गेन कर रहे है, उन्हों आपा टेस्ट चार्ज बोला. तो आप इसकी डेफिनेशन उरे लिख सकते हैं, द स्मॉल और पॉइंट चार्ज, द स्मॉल और ए पॉइंट चार्ज experience a electrostatic force, experience electrostatic force in the electric field of source charge. In the electric field of a source charge is called test charge. ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਬੇਟਾ test charge. So ਸਾਰਾ chapter source charge ਤੇ test charge ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਕੀ ਕਰੂਗਾ ਬੇਟਾ depend ਕਰੂ. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇੱਕ note ਦੇ ਰਿਹਾ ਬੇਟਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ. Note ਕੀ ਹੈ ਬੇਟਾ? सोर्स चार्ज तोड़ा पॉजिटिव भी हो सकता है, तोड़ा नैगेटिव भी हो सकता है, बट जो तोड़ा टेस्ट चार्ज है बेटा ये ऑलवेज पॉजिटिव होगा बेटा, ऑलवेज पॉजिटिव. तो मैं तुम्हें दस्या भी जो टेस्ट चार्ज है वो ऑलवेज की होगा पॉजिटिव, ते जेड़ा तोड़ा सोर्स चार्ज है वह पॉजिटिव भी हो सकता है ते नैगेटिव भी हो सकता है. ते जेड़ा बेटा सोर्स चार्ज है वह आपने किया पॉजिटिव है नैगेटिव है, टेस्ट चार्ज ऑलवेज पॉजिटिव है. एंड गरिमा, गरिमा और तानिया दोनों विचों एक जना दसो भी टेस्ट चार्ज सोर्स चार्ज के इफेक्ट नू एक्सपीरियंस कर रहे हैं, ना कि सोर्स चार्ज टेस्ट चार्ज फोर्स नू एक्सपीरियंस करू. तो फिर स्ट्रेंथ सोर्स चार्ज की ज्यादा होनी चाहिए है गरिमा और तानिया कि टेस्ट चार्ज की ज्यादा होनी चाहिए है? गरिमा और तानिया बेटा दसो सोर्स चार्ज दी इफेक्ट ज्यादा होना चाहिए कि टेस्ट चार्ज का इफेक्ट ज्यादा होना चाहिए? दसो बेटा दीपांशु, तू दस एक बार भी नहीं बोलिया दीपांशु. च
चलो एनीबडी एल्स टेल मी एनीबडी एल्स हु लिसन माय वॉइस प्रॉपरली फोर्स चार्ज सोर्स चार्ज सर वेरी गुड फोर्स चार्ज वेरी गुड द सोर्स चार्ज द मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स अफेक्ट की होना चाहिए ज्यादा होना चाहिए सो सोर्स चार्ज का जो इफेक्ट है और टेस्ट चार्ज के इफेक्ट के नालों ज्यादा होना जरूरी है देखो बेटा तो जे सोर्स चार्ज का इफेक्ट ज्यादा होगा फिर आप फाइंड आउट करांगे कि न्यू टॉपिक इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इलेक्ट्रिक field intensity dekho beta aa toda source charge hai and aa toda test charge hai so this is a source charge मैं पॉजिटिव लेके चल रहा हूं एंड हेयर इज ए टेस्ट चार्ज जो ऑलवेज होता ही पॉजिटिव है तो हम तुम्हें पता भी जे सोर्स चार्ज पॉजिटिव है तो टेस्ट चार्ज भी पॉजिटिव है तो इतों की लगेगी एक फोर्स लगेगी इतों की लगेगी एक फोर्स लगेगी तो वह फोर्स इतों की दे रही है फोर्स ऑफ रिपल्शन इधर नू जा रही है तोड़ी फोर्स ऑफ रिपल्शन सो दैट इज ए फोर्स ऑफ रिपल्शन सो ये जड़ी फोर्स है सोर्स चार्ज के द्वारा जो प्रोड्यूस हुई है एक्सपीरियंस्ड बाय ए टेस्ट चार्ज इज नोन एज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जिहड़ी ये फोर्स है इनू टेस्ट चार्ज के थ्रू एक्सपीरियंस किया जा रहा है दैट इज नोन एज इलैक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी सो डेफिनेशन की बन रही है बेटा द रेशियो ऑफ द रेशियो ऑफ फोर्स एक्सपीरियंस्ड by test charge without disturbing the position of source charge without disturbing the position of source charge is called electric field intensity onu bolde ha beta apa electric field intensity kinni force source test charge de through experienced ho rahi hai in the region of source charge without disturbing the position of source charge is known as electric field intensity but this formula is not correct a formula correct nahi hai beta is formula nu correct karan de layi tonu consider karna pau q not a very very important point which I am telling you q not approach to zero q not approach to zero means not equal to zero which means very very small charge jisda matlab hai bahut hi chota charge सो मैं इस फार्मूले नू मॉडिफाई करके लिखूंगा ई वैक्टर एफ वैक्टर अपॉन टेस्ट चार्ज हेयर आई एम राइटिंग द लिमिट
limit limit q naught approach to zero. So q naught approach to zero का मतलब मैं तुहानू दस ही चुकिया बेटा, and this formula is accurate. ए फार्मूला की है बेटा, एक्यूरेट है. सो एदा मतलब है इफ क्यू नॉट अप्रोच टू जीरो विच मीन्स टेस्ट चार्ज यूज ओनली टू मेजर the effect of force produced by source charge without disturbing the position of source charge. Remember the point. So is the unit force always in Newton, charge coulomb. So unit become Newton coulomb inverse. In CGS form, Newton is equal to dyne and coulomb is equal to stat coulomb inverse. So these are the two units. And if we write the dimensional formula of electric field intensity, that is F upon Q naught. F is the force, you know very well, its dimension is ML T minus 2. चार्ज का फार्मूला होंगे बेटा करंट इन टू टाइम. करंट का यूनिट की बनूगा जी, फंडामेंटल 7 फंडामेंटल के मुताबिक एम्पीयर. टाइम का टाइम रहेगा. सो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डिमेंशन की बनूगी बेटा एम एल टी माइनस 3 एम्पीयर इनवर्स. गॉट द पॉइंट? Now come to the numerical. Apa numerical te aao, electric field intensity de numerical te aao. An object. Tode kol ik object hai with a charge of minus 2 coulomb. Tode kol ik object hai jide kol charge minus 2 coulomb da hai. Onu apa ne ek uniform electric field de vich फोर्स एक्सपीरियंसड करन दे लई रखिया होया, जो किन्नी फोर्स नूं एक्सपीरियंस कर रहा है, माइनस 300 न्यूटन दी फोर्स नूं एक्सपीरियंस कर रहा है. सो कहिंदा व्हाट इज द स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. वेरी ईजी, अपलाई द रिजल्ट. आ रिजल्ट अपलाई करो. फोर्स तुहानूं गिवन है 300 न्यूटन, चार्ज गिवन है माइनस 2 कूलम. सो 2 ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰੋਗੇ 300 ਨਾਲ, ਦੈਟ ਇਜ਼ 150 ਨਿਊਟਨ ਕੂਲਮ ਇਨਵਰਸ. 150 ਨਿਊਟਨ ਕੂਲਮ ਇਨਵਰਸ. ਐਵਰੀਬਾਡੀ ਗੋਟ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ? ਯੈਸ ਔਰ ਨੋ? ਯੈਸ ਸਰ. ਯੈਸ ਸਰ. ਇੱਕ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਦੇਖੋ ਬੇਟਾ, ਇੱਕ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਹੋਰ ਦੇਖੋ. ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਚਾਰਜ ਗਿਵਨ ਹੈ 4.5 ਮਿਲੀ ਕੂਲਮ ਦਾ. 4.5 मिलीकूलम एक्सपीरियंस है फोर्स 6.5 न्यूटन. एक्सपीरियंस है फोर्स ऑफ 6.5 न्यूटन इन इलेक्ट्रिक फील्ड. व्हाट इज द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी? सो फोर्स तुसी फिल करोगे 6.5. चार्ज कितना गिवन है? 4.5 मिलीकूलम. 4.5 into 10 raised to power minus 6 coulomb. So, A banega 4.5 upon 10 into 10 raised to power minus 6. Enu jado solve karoge beta, tade kol result aa jayega.
this one. And after solving, तोड़े को result आएगा 1444 Newton Coulomb inverse. ते तुसी अपने आप नू easy बनाउन दे लिए नू approx 1400 Newton Coulomb दे equal ले सकते हो बेटा. Got the point? सारे नू clear हो गया बेटा? Yes or no? Thank you, sir. Our new topic is physical. So minus 3 yeah, 10 raised to power minus 3. हाँ वो solve कर लो बेटा. Micro. हाँ जी उरे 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 power की गलती हो सकती है तो उसी solve करके देखो check करके मैंने pass कर सकते हो बेटा. तो उसी check करके देखो भी तो answer इतना होंदा कि नहीं होंदा. मे भी उरे power की गलती हो सकती है बेटा. Is that clear Ananya? हाँ जी सर. So write down physical significance of electric field intensity. अपने physical significance पढ़नी है electric field intensity दी बेटा. एनु अपा बेटा कल पढ़ांगे. मैं तो अनु आज जो पढ़ाया तुसी मैंनु सारे जाने एक बार अपना अपना response दोंगे भी तो अनु online class मैं अपने वालों जिस तरह तो नू पढ़ाई है बेस्ट तरीके दे नाल तुसी मैनू जिन्ने बच्चे 50 बच्चे 52 बच्चे ज्वाइन सीगे आउट ऑफ 765 तुसी मैनू कल्ला कल्ला बच्चा बेटा प्लीज एक बार जरूर रिप्लाई करियो भी तुहानू ऑनलाइन क्लास किद्दां लगी क्योंकि जेड़ा टाइम अपने ऊपर चल रहा आपां इसनू इस तरीके नाल सॉल्व करिए ताकि फिर आफ्टर 30 अपनी ऑफलाइन क्लासेस चल पैणगीआं बेटा मैं हुण क्लास ऑफ करन लग्गिआं ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਰਿਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਨਾ ਰਿਪਲਾਈ ਕਰੇ ਬੇਟਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬੇਟਾ